आज हम कंसोनेंट्स के साउंड सीखेंगे। मतलब क्या है, इंग्लिश अल्फाबेट में 21 कंसोनेंट्स और 5 वॉवेल्स। ये 21 कंसोनेंट्स एक अल्फाबेट के एलिमेंट हैं। 21 पार्ट है इसके इंग्लिश अल्फाबेट में। 5 को हम अलग किए, ए ई आई एफ यू। बाकी 21 जो है ए सी डी एफ जी एच जे के एल पी क्यू एस टी वी डब्ल्यू एक्स वाई ज़ेड, ये 21 एक एक लेटर एक कंसोनेंट बोला जाता है। क्यों? सवाल ये है, हम पहले सीखे हैं कि वावेल का अपना साउंड है। तो अगर पूछे व्हाट इज वावेल, ये दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है? इंग्लिश अल्फाबेट के 2 पार्ट हम किए। वावेल के अपने साउंड हैं, कंसोनेंट के अपने साउंड नहीं। ये वावेल के साउंड की मदद से साउंड होता है, इसको पहले ध्यान देना है। वावेल साउंड का मतलब है बोलते समय माउथ का एक पार्ट दूसरे की मदद नहीं लेगा। कंसोनेंटल का साउंड का मतलब है एक पार्ट दूसरे की मदद लिए बिना साउंड नहीं करेगा, इसका मतलब मदद लेगा। अब देखते हैं, कंसोनेंट जो वर्ड है ये 2 वर्ड से बना, इसको याद रखना पहले। उसका नाम कंसोनेंट है, ये 2 वर्ड से बना है। एक है कान, CON, कान का मतलब टगेदर, एकत्र, एक जगह करना। साउंड का मतलब साउंड, याद रखना। कंसोनेंट लेटर बोल रहा है कि मेरे अंदर 2 साउंड का मिलन होता है तो मैं पैदा होता हूं, याद रखना। हर कंसोनेंट लेटर के अंदर 2 साउंड को मिलाने से वो लेटर बनता है, नहीं तो नहीं बनेगा। इसको याद रखना। फिगर में, चित्र में, छवि में वो एक है पर उसके अंदर 2 साउंड हैं, याद रखना। तो हम पढ़े साउंड पूरे 44 है, वावेल 20 है, कंसोनेंटल 24। तो वावेल साउंड एक होगा और एक कंसोनेंटल साउंड होगा। ये दोनों मिलने से एक कंसोनेंट लेटर बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। क्यों? वो खुद बोलता है कि कान, कान का मतलब टगेदर, एक जगह करना। साउंड, साउंड 2 है। वावेल कंसोनेंटल, वावेल साउंड बोले तो माउथ का एक पार्ट दूसरे को नहीं छुएगा, मदद नहीं लेगा। कंसोनेंटल में मदद लेगा। सो ये एक लेटर के अंदर, एक कंसोनेंट के अंदर दोनों साउंड होगा और ये दोनों मिलेगा तो ये लेटर पढ़ा जाएगा। अभी हम पढ़ते हैं। टोटल कंसोनेंट 21 हैं। 8 कंसोनेंट्स ऐसे हैं, याद रखना। हर कंसोनेंट में एक वावेल साउंड है और 8 के अंदर वावेल साउंड आरंभ में है, प्रारंभ में है, बिगिन में है, इनिशियल में है, शुरू में। 8 के अंदर और 13 के अंदर वावेल साउंड एंड में, लास्ट में है, आखिर में है, शेष में। ये दोनों को याद रखना। हर कंसोनेंट लेटर के अंदर एक वावेल साउंड है। वावेल साउंड की मदद से कंसोनेंट लेटर साउंड करता है। टोटल कंसोनेंट्स 21 हैं। 8 कंसोनेंट्स हैव वावेल साउंड एट द बिगिनिंग। 8 कंसोनेंट के वावेल साउंड आरंभ में है। बाकी 13 कंसोनेंट्स हैव वावेल साउंड एट द एंड, लास्ट में। ठीक है, तो पहले चलते हैं। वो 8 कंसोनेंट्स जिनके आरंभ में माउथ का एक पार्ट दूसरे की मदद नहीं लेगा, वावेल साउंड होगा और एंड में कंसोनेंटल साउंड होगा, माउथ का एक पार्ट दूसरे की मदद लेगा। क्लियर? वो 8 कौन है जिनके आरंभ में वावेल साउंड है? वो 8 में एक 6 नंबर लेटर है इंग्लिश अल्फाबेट का जिसका नाम एफ है।
इसमें दो साउंड होता है, मैं यहाँ सिंबल लिखा हूं ए फ। ए साउंड वोवेल साउंड है, फ साउंड कंसोनेंटल साउंड है। अब यहाँ हिंदी में हम लिखे हैं ए फ ए वोवेल साउंड, फ कंसोनेंटल साउंड। ये दोनों मिले तो एक लेटर बना, उसका नाम एफ हुआ। ये कंसोनेंट इसलिए है, इसके अंदर दो साउंड है, बगैर वोवेल के साउंड से ये साउंड फ हो जाएगा, एफ नहीं हो सकता। अब क्लियर? हर कंसोनेंट लेटर के अंदर दो साउंड है, एक वोवेल साउंड, एक कंसोनेंटल साउंड। 8 कंसोनेंट के आरंभ में वोवेल साउंड है। पहला है 6 नंबर लेटर एफ, दूसरा है 8 नंबर लेटर इंग्लिश अल्फाबेट का जिसका नाम है एच, और इसको हेच भी कहते हैं। एच नहीं तो हेच। क्लियर हो? शुरू में ये साउंड में लिखा हूं एच, एच, एच एक वोवेल साउंड है, च कंसोनेंटल साउंड है। अब मिल के बना एच। और एक 12 नंबर लेटर है जिसका नाम है एल, ए ल एल। क्लियर हो? 13 नंबर लेटर एम, ए म एम। 14 नंबर लेटर एन, ए न एन। 18 नंबर लेटर आर, आ र, आ वोवेल साउंड, र कंसोनेंट आर। 19 नंबर लेटर ए स, एस, एस ए स ए वोवेल साउंड, स कंसोनेंट साउंड, एस। 24 नंबर लेटर एक्स, ए क स, ए क स, एक्स। तो हम सीखे ये 8 कंसोनेंट ऐसे हैं जिनके आरंभ में वोवेल साउंड है। वो कौन कौन है? एफ, एच, एल, एम, एन, आर, एस, एक्स। एफ, एच, एल, एम, एन, आर, एस, एक्स। क्लियर हो गया? अब बाकी 13 जो है उनके स्टार्ट में माउथ का एक पार्ट दूसरे की मदद लेगा, एंड में नहीं लेगा। उसका मतलब स्टार्ट में, बिगिनिंग में कंसोनेंटल साउंड होगा और एंड में वोवेल साउंड होगा। क्लियर? 2 नंबर लेटर को हम चलते हैं। नंबर 2 में क्या है? बी, ब, ई, ब शुरू में मदद लिया, होंठ लगा, कंसोनेंटल साउंड, एंड में वोवेल साउंड। तो यहाँ पे साउंड लिखा है ब, ई, बी। 3 नंबर लेटर सा, ई, सी, सा कंसोनेंटल साउंड, ई वोवेल साउंड, सी। ड 4 नंबर लेटर ड, ई, डी। 7 नंबर लेटर ज, ई, जी, जी। 10 नंबर लेटर ज, ए, जे। इसको जे नहीं पढ़ना, जे, ज, ए। 11 नंबर के, का, ए, का कंसोनेंटल साउंड, ए वोवेल साउंड, के। पी 16 नंबर लेटर प, ई, पी। 17 नंबर क्यू, का, या, उ, का, या, उ, क्यू, का, या, उ, क्यू। 20 नंबर लेटर टी, टा, ई, टी। 22 नंबर लेटर वी, व, ई, व कंसोनेंटल साउंड, ई वोवेल साउंड, वी। 23 नंबर लेटर डब्ल्यू, ड, आ, ब, ल, य, उ, डब्ल्यू, डब्ल्यू, ड, डब्ल्यू। क्लियर हो? 25 नंबर लेटर वाई, व, आई, वाई। 26 नंबर लेटर जी, ज, ई, जी। इसको याद रखना, इसको कभी जी नहीं कहना। 26 नंबर लेटर को जी, ज स्टार्ट में कंसोनेंटल साउंड, ई एंड में वोवेल साउंड। तो मिलकर बना जी। अगर मैं जी बोलूं
तो 7 नंबर लेटर ज, ई, जी क्लियर हो गए। तो आज हम सीखे हर कंसोनेंट में 2 साउंड है, एक वॉवेल साउंड, एक कंसोनेंटल साउंड। वॉवेल साउंड से हर कंसोनेंट साउंड करता है। तो लास्ट नंबर लेटर जी होता है, जेड नहीं। अगर मैं जेड बोलूं तो 3 साउंड होता है, जा, ए, ड। ऐसा कंसोनेंट नहीं हो सकता, क्यों? कंसोनेंट बोला, मेरे अंदर 2 साउंड का मिलना होता है, एक वॉवेल एक कंसोनेंट। तो लास्ट नंबर लेटर हो गया जा, ई, जा कंसोनेंटल साउंड, ई वॉवेल साउंड मिलके हो गया जी। क्लियर हो गए। तो अब हम सीखे 13 कंसोनेंट्स ऐसे हैं, 13 कंसोनेंट्स विच वॉवेल साउंड एट द एंड। जिसके एंड में एक वॉवेल साउंड है, वो कौन है? बी, सी, डी, जी, जे, के, पी, क्यू, टी, वी, डब्ल्यू, वाई, जी। Thank you.